बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं नुआ अपडेट बात्या भय पुणी आसुची आउ एक लघुचाप आज प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना रात्रि बढ़ वर्षार परिमाण 19 जिला को चेतावनी जारी कला पाणीपाग विभाग 9 जिला को ऑरेंज और 10 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुछंती आजिर ताजा खबर तेबे याकु नै करण होईची डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजिर वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्वरु ए वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे छत्तीसगढ़ महा सक्रिय अववाद आज दुर्बल होई सदृश्य क्षेत्र में परिणत हेबो यह प्रभाव रे 19 जिले में प्रबल वर्षा चेतावनी जारी 9 जिला को ऑरेंज और 10 जिला को येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान कर जाइछे। अवपातर प्रभाव में उपकूल ओडिशा और संलग्न उत्तर पश्चिम तथा पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल में पवन वेग घंटा प्रति 45 रु 60 किलोमीटर रहिबो। आसंता 15 तारिख जाए समुद्र भितर को प्रवेश न करने को आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र परामर्श देइछे। पाणीपाग केन्द्र आहरी मध्य कहिछि जे लघुचाप प्रभाव में राज्य में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु सक्रिय हो जाइछे फल किछि स्थान में मौसुमी जनित वर्षा जारी रहिछे। आज मध्य राज्यर लघुचाप प्रभाव रहिछे तेबे झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ संबलपुर केन्दुझर देवगढ़ अनुगुल मयूरभंज बालेश्वर और भद्रक बरगढ़ आदि जिले में आसंता काली प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना थिबारु पाणीपाग केन्द्र पक्षरु सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। अति प्रबल वर्षा जोगु भूस्खलन कच्चा रास्ता और घर भुशुड़ी पड़ा बड़ बड़ गछ उपुड़ी पड़ा चाष जमी में पानी जमी रहा फल फसल नष्ट आदि समस्या देखा जाई पारे। खाली सेतिक नुहे राज्यर अन्य किछि जिले में यथा नुआपड़ा सोनपुर बलांगीर ढेंकानाल कटक केन्द्रापड़ा भद्रक जाजपुर और जगतसिंहपुर आदि जिले में प्रबल वर्षा होबार आशंका थिबारु येलो वार्निंग जारी होइछे। तेबे आज ठारू राज्य में वर्षार प्रभाव और विस्तृति बढ़िबो। 13 तारिख जाए राज्य में वर्षा जारी रहिबो। तेबे 14 तारिख में पुणी आसुची आउ एक लघुचाप पुणी आगकु हेबो प्रबल अति प्रबल वर्षा। तेबे आज झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ देवगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर संबलपुर जाजपुर कटक पुरी खोर्धा भद्रक आदि जिले में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही है। परदिन गजपति गंजाम नयगढ़ बौद्ध सोनपुर सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज और कंधमाल आदि जिले में भारी वर्षा होबार संभावना रही है। तेबे 13 रु पुणी हेबो अति प्रबल वर्षा आगकु पुणी आसुची लघुचाप। सतर्क रहंतु एवं सावधान रहंतु।